सौभाग्य की एक बात यह कि कफ सिरप बनाने वाली वो जो तमिलनाडु की श्रीसन फार्मा कंपनी के मालिक की बात हो रही है कि पहले भी कंपनी बंद हुई थी, फिर दूसरे नाम से खोल ली वगैरह, वो सब तो जो है सो है, लेकिन वो मकान देखा था जहां वो कंपनी कफ सिरप बना रही थी, गोदाम टाइप का था, नीले ड्रम रखे थे। ऐसी जगह बन कैसे रही थी कोई दवा, और वो दवा बच्चों को देनी थी? किस बात के विभाग बने हुए हैं ये सरकारों में? उस गोदाम टाइप की फैक्ट्री को देखकर ही कोई बता दे कि वहां तो दवा बन कैसे सकती है। इन विभागों के अधिकारियों को दिखता नहीं है क्या? मरीज जो कफ सिरप लेते हैं वो केमिस्ट की दुकान पर लेते हैं, उनको थोड़ी पता होता है कि ऐसी जगह बन रहा है। अब बता रहे हैं इस टेस्ट में फेल हो गया, उस टेस्ट में फेल हो गया सिरप। अरे वो फेल होना तो अलग बात है, उस गोदाम को देखकर ही कोई कह देगा कि ये कैसी फैक्ट्री है दवा बनाने की। बच्चे मर गए तब पता चल रहा है कि ऐसी जगह सिरप बन रहा था। आम आदमी कोई कारोबार करना चाहे कहीं ईमानदारी से तो 25 तरह के इंस्पेक्टर आ जाएंगे कि आप पहले ये परमिशन लो, पहले वो परमिशन लो, इस इंस्पेक्टर के साइन लाओ, उस विभाग से एनओसी लाओ। और यहां दवा बनाने की फैक्ट्री ऐसे चल रही है जैसे पीछे पानी फेंकने के लिए, पोछे का पानी फेंकने के लिए नाली होती है ना, उस तरह की फैक्ट्री चल रही है ये। यहां दवा बन रही है। बंद कर दो ना ये विभाग जो चेकिंग करने जाते हैं। जब चेकिंग हो ही नहीं रही तो पब्लिक के पैसे से काहे पाल रखा है इन विभागों के अधिकारियों को? इस सरकार, किस सरकार का मामला है उससे पब्लिक को क्या मतलब है? इस सरकार का मामला, उस सरकार का मामला, इससे पब्लिक को क्या मतलब है? बात तो ऐसे करते हैं जैसे किसी एक जगह ही कुछ गड़बड़ थी, बाकी सब जगह वर्ल्ड क्लास चल रहा मामला। ये सब पास करने वाले भी अधिकारी लोग, कुछ हो जाए तो जांच करने वाले भी अधिकारी लोग, मुंह दिखाने लायक हैं ये अधिकारी उन परिवारों को जिनके बच्चे चले गए, क्योंकि इन्होंने ऐसी कंपनियों को सर्टिफिकेट दे दिया था दवा बनाने का। फ्रेम करवाओ इनके सर्टिफिकेट और टांगो इनकी गर्दन पर और बैठे ही अपनी सफेद तौलिया लगी कुर्सियों पर। 100 बात की एक बात।